हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में अपन बात करेंगे हार्ट साउंड के बारे में। यानी कि जो हार्ट होता है उसके अंदर जब हार्ट बीट यानी कि जो धड़कन अपनी चलती है तो उस टाइम कुछ ध्वनियाँ जो है अपन को सुनाई देती है। तो जो ध्वनि सुनाई देती है उसकी खोज सर्वप्रथम लेनेक ने करी कि वो अपन स्टेथोस्कोप के द्वारा ही सुन सकते हैं। दो महत्वपूर्ण ध्वनियों के बारे में सुना हुआ है और सर्च के द्वारा पाया गया है। तो हार्ट साउंड है, फर्स्ट जो है वो होती है लब और सेकंड है डब, जो कि हमने अभी आपको बताया था कि जब डब कब होती है, जब नीले डायस्टोल होता है यानी कि अनुशीतलित होता है तब, और लब जब नीले जो है यानी कि वो सिस्टोल होता है तब अपन को लब सुनाई देती है। अब जो लब की बात करें तो इसकी जो इंटेंसी होती है वो ज़्यादा होती है टाइम से, यानी टाइम जो होता है वो इसमें इंटेंसी इसमें कम होती है और टाइम इसमें ज़्यादा होता है। इसी तरह से अपन डब की बात करें तो डब के अंदर टाइम जो है वो बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही तीक्ष्ण ध्वनि सुनाई देती है। एवी कपाट बंद होने के कारण और इसमें अर्धचंद्र का कपाट जो है वो बंद हो जाता है, उसके कारण ये ध्वनि अपन को सुनाई देती है ना। अब ये जो कपाट या वाल्व होते हैं, कभी कभी इनमें अगर खराबी आ जाती है तो एक असामान्य ध्वनि भी सुना देती है। उस असामान्य ध्वनि को अपन बोलते हैं मम्मर। और ये कब सुना देती है, जब वाल्व या कपाट में कुछ खराबी आ जाती है। तो बाकी मेन जो अपने को सुना देती है, एक तो लब होती है और एक होती है डब, है ना। दो ध्वनियाँ सुना देती है अपन को, एक तो एवी जो है यानी कि वेंट्रिकल के डायस्टोल पर, एक होता है वेंट्रिकल के सिस्टोल पर, है ना।